वहीं रीवा में बीते 3 दिनों से लगातार हो रही झमाझम बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर हैं। जिले के सुहागी पहाड़ पर भूस्खलन की स्थिति भी देखने को मिली। इसके बाद अब बारिश के चलते लोगों के घरों में पानी घुसने लगा है। आम जनता को अपने घर को छोड़कर कहीं और बसेरा लेना पड़ रहा है। दरअसल बीते कई दिनों से प्रदेश सहित कई जिलों में मूसलाधार बारिश हो रही है। तेज बारिश की वजह से सुहागी पहाड़ पर भूस्खलन भी हुआ है। सड़क पर कई पेड़ गिर गए। इसके अलावा नदी नाले उफान पर दिखाई दे रहे हैं। शहर में स्थित छोटे पुल पर जलस्तर लगातार बढ़ते जा रहा है। आलम यह है कि ग्रामीण क्षेत्रों में अब पानी पहुंचने लगा है। बेलन नदी का जलस्तर भी बढ़ चुका है। तराई क्षेत्र में 20 से अधिक गांवों का मुख्य मार्ग से संपर्क तक टूट चुका है। आपको बता दें कि जिले में नदियों का पानी छोटे छोटे गांवों एवं शहरों तक पहुंच रहा है, जिससे तकरीबन 20 ऐसे गांव हैं जिनका मुख्य सड़क से संपर्क टूट चुका है। लोग बेघर होने पर मजबूर हैं, लेकिन फिर भी अभी भी कई जगहों पर लोग जान जोखिम में डालकर पुलों को पार कर रहे हैं। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं रीवा की तस्वीर है। भारी बारिश की वजह से रीवा में भी तबाही मची है। 20 से ज्यादा ऐसे गांव हैं जहां पर मुख्य मार्ग से संपर्क टूट चुका है।